गाइस फाइनली बुलडोजर को लेकर पहुंच गए हरिद्वार तो राम भाई सारे भाइयों ने। तो बुलडोजर के लिए जो वेट लाए थे वो ट्रैक्टर पर इंस्टॉल कर दिया और इसके बाद ट्रैक्टर को लेकर चले गए वॉशिंग सेंटर और वहां पर करवा ली वॉशिंग। तो इसके बाद बुलडोजर को लेकर जाना था हरिद्वार तो भोले बाबा का फ्लैग लगाकर बुलडोजर को कर दिया रेडी और सुखचैन भाई का ट्रैक्टर भी रेडी हो चुका था और सोनू भाई भी अपने ट्रैक्टर को लेकर आ रहे थे। तो निशु भाई के दर्शन कर बुलडोजर को लेकर चल पड़े हरिद्वार के लिए। लेकिन ट्रैक्टर के टायर में हवा कुछ ज्यादा हो रही थी जिसकी वजह से ट्रैक्टर डिसबैलेंस हो रहा था। तो टायरों की थोड़ी हवा निकाल दी और उस हवा से बना ली रोहित भाई ने अपनी बॉडी। तो सफर का एंजॉय करते हुए पहुंच गए भोले बाबा की नगरी में और वहां पर जाकर होटल में ले लिया एक रूम और सारे ट्रैक्टर कर दिए पार्किंग में खड़े। तो आगे का व्लॉग आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिल जाएगा। तो उसके लिए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।